इसको यहाँ पर दाग देना, जो साइड वाला पीस होता है। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं ये दो कलर का डिफरेंट डिफरेंट साइज का बैंड है। ये 750 बाई 750, यहाँ पर 600 बाई 300। और हमको एक्चुअली चाहिए ये सेम साइज का ऑरेंज कलर का। ओके, अभी हमारे पास तो अवेलेबल नहीं है, जो आया था थोड़ा बहुत लग गया है, इसीलिए अभी एक हमको ये बनाना पड़ेगा। ओके, यहाँ पर आदमी लोग ने क्या किया, ऐसे छोटे छोटे पीस सभी लेके आके जो कि स्क्रैप रखा है, इसी से हम उठा के लिया है। ये ऐसे वहाँ पर पड़ा रहता तो वो बैंड बांड होकर ख़राब हो जाता एकदम। और हमने क्या किया देख सकते, ये एक यहाँ से यहाँ एक पीस है, और ये वाला जो है ये एक पीस है। ओके, इसको इधर से कटिंग करके मैं इस प्रकार से जैसा डिजाइन का कटिंग किया। फिर ये साइड में भी और एक निकलने वाला है। ओके, ये देखिए इधर भी 300 का मैं बना दिया। यहाँ पर हुआ क्या कि मैंने इसको, ये वाला थोड़ा लंबा होता तो उधर लेके मैं बेंड करके जॉइंट कर सकता था, बट उतना लंबा था नहीं। फिर भी कोई बात नहीं, हम उसको जॉइंट करेंगे एकदम फिनिशिंग से, जैसे मालूम नहीं चलेगा। और यहाँ पर मेरा मेजरमेंट थोड़ा गलती था, जो कि इधर दूसरा दाग दे दिया था, देख सकते हैं। ये फिर चेंज कर दिया बाद में। और ये जो कॉर्नर का बैंड एक्चुअली हमको चाहिए। ओके, क्योंकि ऐसा वाला बैंड हम हाथ में बना नहीं सकते, इसीलिए हम क्या किया, इधर से डायरेक्ट कटिंग कर लिया। ओके, कटिंग करने के बाद अभी यहाँ पर मैंने आपको हर बैंड में सिखाता होगा कि ऐसा अगर 50 लेगा तो ऐसे 72 लेना पड़ेगा। ठीक है, उसी प्रकार से ये 100 एक्चुअली ऐसा है, ऐसे 75 है। ओके, उसी के अकॉर्डिंग ही हमने प्लस माइनस करके कटिंग किया है। और कुछ ये बनाने का बाद में थोड़ा सा व्यू इसका दिखाएगा एक्चुअली कैसा टाइप का हुआ। ये जो पीस हम इसी से किसी से कट करके लगा लेंगे। ओके दोस्तों, ये पीस हमने कट कर लिया, देख सकते हैं। तो ये जो पीस हमने कट किया, देख सकते हैं यहाँ पर 1-1.5 mm कम करके किया। ओके, इधर से इधर तक ऐसे सीधा कट करना। और ये कुछ 46 मिलीमीटर हो रहा है, बट हमको अंदर साइड में एक दाग लगाना है, इसीलिए हम 1 mm कम करके लगाएंगे। ओके, लेकिन लेंगे 46 ऐसा। और ऐसा लेंगे, यहाँ से चेक कर सकते हैं, चेक करेंगे तो कुछ 20 mm के आसपास हो रहा है। ओके, देख सकते हैं ये 45 mm और ये 20 mm।
दोस्तों ये देख सकते हैं, मैंने यहाँ पर थोड़ा सा गैप करके इसको पूरा होल्डिंग स्पॉट लगा लिया। यहाँ पर देख सकते हैं पूरा रिजल्ट इसी प्रकार से हो गया। ये थोड़ा थोड़ा टांका जो कि मालूम नहीं चलेगा या गैप में मालूम नहीं चलेगा, लेकिन थोड़ा सा बेंड होगा ना वो मालूम चल जाएगा। इसीलिए आपको ध्यान देना है ज़्यादातर मोटा मोटी इसका मेजरमेंट में। ओके।